ए वाव, देख सकते हैं ये क्या है? वाव, अपना पार्ले बिस्कुट, जेसीबी, क्रेन मशीन, ट्रैक्टर। वाव, देख सकते हैं कितनी सारी गाड़ियाँ। वाव, आज करने वाली वॉशिंग देख सकते हैं। स्पाइडरमैन, गर्ल, ऑटो रिक्शा, पुलिस वाली कार, छोटा हाथी, ट्रैक्टर, क्रेन मशीन, जेसीबी और पार्ले बिस्कुट लोडिंग पिकअप। वाव, तो देख सकते हैं कितना सारा पानी है। चलो, तो देख सकते हैं अभी पार्ले बिस्कुट लोडिंग ट्रक। वाव, देख सकते हैं पार्ले बिस्कुट ट्रक पानी में गया था तो वाव। जेसीबी, वाव, देख सकते हैं अपना जेसीबी आ चुका है। वाव, बहुत बढ़िया। वाव, तो चलो अभी क्रेन मशीन। वाव, देख सकते हैं अभी क्रेन मशीन भी। वाव वाव, ट्रैक्टर, चलो अभी ट्रैक्टर। वाव, देख सकते हैं ट्रैक्टर। ऑटो रिक्शा, वाव, देख सकते हैं अपना छोटा भीम वाला ऑटो रिक्शा। वाव, कितने बढ़िया तरीके से। वाव, देख सकते हैं। वाव, बाइक वाली गर्ल, देख सकते हैं बाइक वाली गर्ल भी। ओह नो, जेसीबी के ऊपर गिर गई। स्पाइडरमैन वाली बाइक। वाव, स्पाइडरमैन आ गए है। वाव, देख सकते हैं स्पाइडरमैन भी पानी में गिर गए। वाव, तो चलो बच्चों, वीडियो को लाइक कर दो। वाव, छोटा हाथी।